of that line, clear? तो दो ट्रू लाइन का जितना डिस्टेंस होगा उतना फर्स्ट और सेकंड प्रोजेक्टर का डिस्टेंस अब होगा. आई थिंक क्लियर अप मेरे. हाउ वी कैन लोकेट द डिस्टेंस फ्रॉम फर्स्ट प्रोजेक्टर टू द अदर प्रोजेक्टर, इट मींस टू द अप टू द सेकंड प्रोजेक्टर. सो इट शुड बी इक्वल टू द ट्रू लेंथ ऑफ दैट लाइन बिकॉज द लाइन इज पैरेलल टू द बोथ प्लेन्स. क्लियर? सो दैट डिस्टेंस शुड बी सेम. क्लियर? ओके. So now, यहां तक तो पहुंच गए. अब हमने पॉइंट ए ढूंढ लिया, ए डैश हमने फाइंड आउट कर लिया. वी कैन इजीली फाइंड आउट पॉइंट ए डैश और दैट इज हाउ मच ऑलरेडी वी डिस्कस इट. दैट इज हाउ मच, दैट इज 20 mm. द पॉइंट ए इज व्हाट, दैट इज 20 mm अबव एचपी. तो ए इतना ऊपर चला गया 20 mm अबव एचपी. तो अब अगर ए 20 mm अबव एचपी है लाइन का तो बी कितना होगा? Clear? Now my question is here, if the point A dash is 20 mm above HP, then what is the point B? So definitely B is also 20 mm above HP because the line is parallel to HP. And if already we discussed, if the line is parallel to any plane, then the both distance A and B should be same distance from the respective plane. Clear? So definitely in that case the B is also 20 mm HP. But don't write here also that is 20 because डायमेंशन उसी तरफ से आपने देना है जिस तरफ से स्टेटमेंट में लिखा है. ठीक है, जिस तरफ से स्टेटमेंट में लिखा है, जिस तरफ से उसने बोला है ना, पूछा है. सो इफ ही सेड द पॉइंट बी इज 20 mm अबव एचपी, देन डेफिनेटली दैट डायमेंशन यू कैन गिव फ्रॉम दैट साइड बी. दैट्स ऑल. क्लियर? एंड यू कैन इन सम प्रॉब्लम डोंट कंफ्यूज, यू कैन ऑल्सो स्टार्ट प्रॉब्लम फ्रॉम बी. आप यहां से बी स्टार्ट कर सकते हो, नो प्रॉब्लम. If you start the problem from B, then you can also start from B. Then in that case, the B is here, then the A is here, no problem. Line ऐसे है, A B ऐसे है, लेकिन ऐसे भी तो हो सकती है, A इधर और B इधर भी तो हो सकता है, why not? So you can start from that. Anyway, okay. So in that case, the line is in what? In the front view, the line is what? The in the front view, the line is in true length. So you can write here under the little line that is the true length. Clear? So you can find here the A dash to B dash, and that is 20 mm above HP, and in the front view that is as a true length. Clear? So front view में हमने true length ढूंढ ली. ठीक है? Now we are talking about its top view. अब हम इसका top view से draw करेंगे कि top view से ये line हमें कैसे नजर आएगी. You can draw it in the top view. So I will try कि मैं आपको यहाँ practical समझा पाऊँ साथ साथ. So I am taking the projection for its top view also. So we have the projections from A to B up to the XY line. A to B पहले XY line तक projection क्यों ले रहे हैं? इस चीज को समझो. इस चीज को समझो. Why we are taking the projection from A to B XY first like this? Because the line is lie here. Line is lie here. Practically the line is lie here. You will see in the front view, no doubt, like this, and in the front view, that is a true length, and the point A and B both are 20-20 above XY, above HP, you find it, no doubt. But when we are talking about top view, when we see the line from top, then definitely we will see the line from its top. So when we see the line from its top, then the point A projection is here like that 90 degree, and the point B projection again here like that 90 degree. Clear? So the projection of A and B both are for 90 degree up to the HP first. तो ये projection HP के साथ lie कर रही है 90 degree, और जहाँ HP खत्म हो रहा है पीछे कौन सी line है? XY. तो ये front में XY तक 90 degree fall करती हुई नजर आएगी. Clear? और line same A की है, इसलिए वो point ही जो HP में fall करेगा वो point आगे extend करेगा for find out its top view. बिकॉज वी आर द सेम लाइन, लाइन एक ही जगह पड़ी है. ऐसे नहीं है कि फ्रंट यहाँ देगा, टॉप आप देखेंगे तो लाइन आगे पीछे हो जाएगी. नो, द लाइन इज फिक्स ऑन इट्स पोजिशन, लाइन उसी पोजिशन पे फिक्स है. तो पॉइंट ए की भी 90 डिग्री प्रोजेक्शन हम लेके जाएंगे फॉर फाइंड आउट इट्स टॉप व्यू, और पॉइंट बी की भी प्रोजेक्शन हम लेके जाएंगे फॉर फाइंड आउट इट्स टॉप व्यू. ओके, सो नाउ व्हेन वी सी फ्रॉम टॉप, then the point A fall definitely here. Practically आपको समझा रहा हूँ, जब मैंने टॉप से देखा तो पॉइंट ए अब आपका यहाँ पे फॉल किया जाएगा अप टू हियर.
this point. It means the point A falling here now in the projection, in the shadow. Because what is the drawing? That is the shadow of the object. So your point A fall here. Aapka point A yahan pe fall kar raha hai when we see from 90 degree. Again, when we see the point B 90 degree, then the point B fall here. Point B 90 degree yahan pe fall kar raha hai. Main bahut hi slow aapko samjha raha hu taki aap is cheez ko please achhi tarah samajh pao, grab kar pao. Theek hai? So I will try ki aap achhi tarah isko learn kar paoge. So point B is here. So the point B is here. But in that case, we can see definitely the point A and the point B is here. But in that case, he can set in the statement the point A is, yahan se samajhna, he can set in the statement the point A is 20 mm above HP. Point A is 20 mm above HP and that is 30 mm in front of VP. 20 mm to HP se upar hai. But that is 30 mm in front of VP, 30 mm VP se point idhar aage nikal gaya. Clear? And when he said the point 30 mm A is 30 mm in front of VP, then its projection fall on where? It's fall on HP like this. So this distance is now what? This distance is now 30 mm in front of VP. And now he is only talking the point A. He said the point A is 20 mm above HP and 30 mm in front of VP, and the line is parallel to both HP as well as VP, then definitely the point B is also 30 mm in front of VP because the line is parallel to VP. Because the line is parallel to VP, like that is parallel to HP. तो जैसे HP से 20 ऊपर था A, तो B भी 20 ऊपर हुआ क्योंकि HP से पैरेलल है. सेम ऐसे VP से भी जब पैरेलल है तो पॉइंट A अगर 30 है तो B को भी कितना उधर होना पड़ेगा? 30. ठीक है, तो 30 30 जब दोनों पॉइंट आए तो इन पॉइंट्स की प्रोजेक्शन का फॉलोइंग इट्स फॉल ऑन द HP. जब दोनों पॉइंट 30 30 आ गए देन इट्स प्रोजेक्शन फॉल ऑन द HP. HP भी आ गया प्रोजेक्शन. And what is the drawing? It's the shadow of your object. Drawing kya hai? Drawing aapke object ki shadow. And we draw the shadow of our object with this method. And this shadow now fall on where? It's fall on HP. See it? It's fall on HP. And what is the drawing? After taking the shadow, as per the concept of the corner model, after taking the shadow, what we do? We rotate the HP into clockwise direction. We rotate the HP into clockwise direction. And when I follow the HP clockwise direction, then that 30 distance below the XY. Clear? So in that case, your line is like here, 20 mm above HP and 30 mm below XY. Because that is 30 mm in front of VP. Clear? So its top view is 30 mm below XY. I think you can easily learn from here up to this. I will ट्राई की आपको अच्छी तरह समझा दे, बहुत ही स्लो करके आपको समझाया मैंने. तो यहाँ पे ये डिस्टेंस अब सपोज 30 यहाँ पे चला गया पॉइंट बी का, वी हैव द पॉइंट बी इज हियर एंड नाउ द अदर डिस्टेंस आल्सो व्हाट अदर आल्सो 30 mm बिकॉज़ द लाइन इज अगेन व्हाट बिकॉज़ द लाइन इज अगेन पैरेलल टू सॉरी हियर बी एंड हियर वी हैव ए बिकॉज़ ए इज दिस साइड. So the line is parallel to VP and having the A distance now what? The A distance is 30 mm in front of VP. Then definitely if the A is 30 mm in front of VP, then definitely the distance B is also 30 mm in front of VP. Because why? Because the line is parallel to VP. Because the line is parallel to VP. So in that case, this is the true length. In the top view also, you can write here under the guideline, this is the true length. So it means this true length is in which view? Top view. And this true length is in which view? Front view. So that is as per, if the front view is above and the top view is below, then that is as per the quadrant model. That is which quadrant? That is the first quadrant. It means if your object lies first quadrant, and you are taking the projection of your point in the front view as well as in the top view and you draw it, then that line should be in first angle projection. First angle projection. So, isliye is drawing ko hum kya bolenge? That is in first angle projection.
So this is your first angle projection, and in that case your line is parallel to both HP as well as VP, and the point A is 20 mm above HP and 30 mm in front of VP. So this is the first case, this is the first concept when the line is parallel to both, when the line is parallel to both. And in the statement he can say the line is parallel to both and the point A is 20 mm above HP and 30 mm in front of VP, and draw the projection of the line in the front view as well as in the top view. So this will be the statement. A statement is given. Again I repeat, in the statement, what is the statement of that concept? The statement of that concept, we have a line AB is 50 mm long. Yes, you can write here if the length is given, that is 50. So definitely front may 50 and the top may be 50 okay, because the line is parallel to both, so A ki jagah likhne ki zarurat hai, no problem. So in the statement he can write we have a line AB, we have a straight line, we are talking about straight line, not we are talking about the zigzag or wavy line. So we have a straight line, so due to that in the statement he write, we have a straight line AB 50 mm long and the point A is 20 mm above HP and 30 mm in front of VP, and the line is parallel to both HP as well as VP, and draw the projection of the line in the front view as well as top view. So this will be the statement of this concept. Clear? Okay. Now I am talking about the second case now. In the second case, he can say we have a AB line. The statement is same. अब थोड़ा change करेगा वो quadrant को. कैसे change करेगा? अभी ये first quadrant में lie कर रही थी, because the point A is 20 mm above HP and 30 mm in front of VP. So as per the quadrant concept, above HP and in front of VP, that is the condition of your first quadrant. That is the condition of your first quadrant, because observer scan right hand side of that model. So this is the condition of your first quadrant, above HP in front of VP. So as per that statement, your point lies in the first quadrant. Now he want to lie that point in second quadrant. So then what is in the statement now? He say the line AB is 50 mm long, no doubt. The line is parallel to both respective planes, no doubt, same as yoga. But now he fix the distance. जब वो डिस्टेंस फिक्स करेगा प्लेन के साथ, तो डेफिनेटली उसके डिस्टेंस के अकॉर्डिंग क्वाड्रेंट फिर चेंज हो जाएगा. हाउ ही फिक्स द डिस्टेंस, ही कैन से इन द प्रॉब्लम, ही कैन सेट इन द प्रॉब्लम द पॉइंट ए इज, द पॉइंट ए इज 20 mm अबव एचपी, बट नाउ दैट इज 30 mm बिहाइंड वीपी. अब वो कह रहा है द पॉइंट ए इज 20 mm अबव एचपी, 20 mm अब भी above HP है जैसे फर्स्ट में था, but now that is 30 mm behind VP, 30 mm VP के पीछे. Now this is your second quadrant. The point is 20 mm above HP and 30 mm behind VP. It means that is in second quadrant. Second quadrant. So now he said draw the problem, projection of that problem. He then said draw the projection of that problem and draw the front view and top view of that line. So it means he is talking about the second quadrant. And we know the line is parallel to both. अभी यहाँ तक समझ गए तो आपको समझना easy लगेगा. We know that the line is parallel to both. तो definitely इस case में भी front view भी true length देखेगा और top view भी true length देखेगा. And we also know in the second quadrant the both views are above XY line. The both views are above XY line in the second quadrant definitely. Clear as per the statement. तो इस केस में फिर हमें क्या करना पड़ेगा? इस केस में हम लाइन के जो प्रोजेक्टर है वो सिर्फ ऊपर की तरफ ही ड्रॉ करेंगे. एंड नाउ इन द केस द डिस्टेंस बिटवीन द फर्स्ट प्रोजेक्टर एंड सेकंड प्रोजेक्टर अगेन दैट इज अगेन 50, बिकॉज़ द लाइन इज पैरेलल टू बोथ. क्लियर? सो नाउ यू आर द ऑब्जर्वर, मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ. नाउ योर लाइन मूव फ्रॉम था ना हमारा क्वाड्रेंट मॉडल, अगर 3D में देखते हैं तो ऐसे दिखता था ना, फिर 2D में आपके सामने से ऐसे दिख रहा था. So in the 2D your quadrant model is like that. So in that case we have the first quadrant, we have the second quadrant,
and we are the third and we are the fourth. Now you are lying the second quadrant here. पहले आप इसको समझो, अब आपकी लाइन यहाँ पे लाई कर रही है सेकंड क्वाड्रेंट में, लाइक दैट, एंड दैट इज अगेन पैरेलल टू वीपी. अब भी ये वीपी के साथ पैरेलल है, दोनों डिस्टेंस ए और बी अब भी 20-20 है, और पैरेलल टू एचपी अब भी ए और बी दोनों डिस्टेंस एचपी से 30-30 है बोथ साइड. ओके क्लियर. आपकी तरफ में ऑब्जर्वर यहाँ पे खड़ा है, इसको दिखेगी क्यों, क्योंकि वी अज्यूम दीज प्लेन्स आर ट्रांसपेरेंट, तो फ्रंट व्यू अब भी इधर से इसको वीपी के ऊपर ही दिखेगा. ठीक है, नाउ यू आर द ऑब्जर्वर, तो मैं आपकी तरफ कर देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए ना. सो यू कैन सी इट, नाउ यू कैन इजीली फॉलो इट. तो अब आपको यहाँ पे अच्छी तरह समझ आ जाएगा मेरे ख्याल से. ओके, नाउ द लाइन इज पैरेलल टू एचपी, एचपी के साथ मैं और इसको सीधा करता हूँ आपके प्लेन के साथ. सो नाउ द लाइन इज पैरेलल टू एचपी, एचपी के साथ पैरेलल है क्योंकि अब भी डिस्टेंस ए, अब भी डिस्टेंस ए या ए कह लो इधर आपकी तरफ से ए और बी अब भी दोनों डिस्टेंस 20-20 है. ठीक है, एंड द लाइन आल्सो पैरेलल टू बी बी क्योंकि अब भी डिस्टेंस बी एंड ए बोथ आर 30-30 बिहाइंड बी पी, बट नो दैट आर बिहाइंड बी पी, अबव एच पी, दिस इज अबव एच पी एंड दिस डिस्टेंस नो वट, दिस डिस्टेंस मेरी तरफ जितना आ रहा है ये डिस्टेंस दैट इज बिहाइंड बी पी. आई थिंक आपको लाइन इधर से नजर आ रही होगी, नजर आ रही है प्लेन के साथ ये लाइन के पीछे से. ओके, so the line is behind VP now, this here. ठीक है, so now where is front view, so definitely यहाँ पे देखा तो अब आपको front view यहीं पे नजर आ गया. yes, and that is how much, that is 20 mm above HP. तो 20 mm above HP के लिए क्या है कि वो A का distance दे रहा है आपको, he is talking about the point A this side, so A is here and B is here, front view है, so A is here, B is here. हो सकता है आपकी तरफ से उल्टे नजर आएंगे, हो नहीं सकता आई नहीं उल्टे. अगर मैं आपकी तरफ से लिखता हूँ देन ए ए डैश इज हियर एंड डेफिनेटली बी डैश इज हियर इन दैट केस. ओके, सो इन दैट केस ए डैश एंड बी डैश और लाइन का पूरा व्यू आपको कहाँ पे नजर आया, लाइन का पूरा व्यू आपको ए 20 mm अबव एच पी ऐसे नजर आया, तो डेफिनेटली लाइन पैरेलल टू एच पी है, तो बी को भी 20 ऊपर जाना पड़ेगा, जो कंसेप्ट हमने अभी तक समझा था, तभी वो पैरेलल होगी. तो लाइन आपको फ्रंट व्यू में ऐसे नजर आएगी, यू कैन सी इट, क्लियर. सो इन दैट केस द फ्रंट व्यू ऑफ द लाइन इज 20 mm अबव एचपी. तो इस केस में भी आपके पास लाइन का डेफिनेटली जो फ्रंट व्यू आएगा वो अब भी 20 mm अबव एचपी ही आएगा, जैसे फर्स्ट क्वाड्रेंट में आया था, बिकॉज द लाइन इज पैरेलल टू एचपी ड्यू टू दैट ए डैश बी डैश हियर एंड दैट इज अगेन इन ट्रू लेंथ बिकॉज लाइन इज पैरेलल टू वीपी आल्सो. Line is parallel to VP, so due to that, in its front view also in true length. तो उसका front view अगर आपको true length में नजर आएगा, ठीक है? So this is your what? Now this is your, you can write here like this, true length. ठीक है? So that is a true length in the front view. Clear? जितनी 50 दी होगी. Clear? Now we are talking about its top view. And he say the point B. He say the point B that is 30 mm behind VP. Point B जो है 30 mm VP के पीछे. नो द पॉइंट B इज 30 mm बिहाइंड VP. पॉइंट B 30 mm VP के पीछे आ गया, लाइक दिस. B इज 30 mm बिहाइंड VP. VP के पीछे आ गया. क्लियर, पॉइंट B इज 30 mm बिहाइंड VP. तो लाइन इज पैरेलल टू VP ड्यू टू दैट, सॉरी पॉइंट A. पॉइंट इज A इज 30 mm बिहाइंड VP एंड द लाइन इज पैरेलल टू VP ड्यू टू दैट द पॉइंट B इज आल्सो 30 mm बिहाइंड VP. तो बी भी 30 mm वीपी के पीछे चला जाएगा. तो अब लाइक दोनों पॉइंट ए भी 30 पीछे है लाइक दिस और बी भी 30 पीछे है लाइक दिस, तो लाइन अगेन क्या होगी, पैरेलल टू वीपी होगी. ठीक है, इसलिए फ्रंट में टू दिखी थी, बट 30 ए है और 30 बी है और ये 30-30 डिस्टेंस अगर हमने दोनों देखे देन बोथ डिस्टेंस फॉल वेयर, बोथ डिस्टेंस फॉल ऑन द एचपी. दोनों डिस्टेंस कहां पे फॉल होंगे, एचपी. It means what is the line? It's the straight distance between two points. तो दोनों पॉइंट को अगर एच पी पे हम फॉल करवा लिया 30-30 पे हमने 30 mm बिहाइंड वी पी, तो उन दोनों पॉइंट के बीच में वी कैन इजिली ड्रॉ ए स्ट्रेट लाइन. यस, वी कैन ड्रॉ ए स्ट्रेट लाइन एंड आफ्टर ड्रॉइंग द स्ट्रेट लाइन वट इज द कंडीशन ऑफ क्वाड्रेंट मॉडल, वी टेक द एच पी इन टू क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो ये 30 डिस्टेंस अब ऊपर चला जाएगा लाइक दिस, ये 30 डिस्टेंस अब ऊपर चला जाएगा लाइक दिस, यहाँ पे. क्लियर, तो अब आपको इस केस में क्या होगा, इस केस में आपको लाइन 20 नीचे और उसी के ऊपर आपको 30 नजर आएगी. इस केस में क्या हुआ, 20 नीचे और उसी के ऊपर आपको
30 ऊपर नजर आएगी एंड नाउ दैट अपर लाइन इज इन which view, that is in top view. So you can say that is the top view and that is also in true length. And this is the front view, that is also in true length. Because the line is parallel to both, then both in the both view that is true length. But in that case the line lies in second quadrant. Due to the concept of second quadrant, the both views are upper above xy. Practically aapko bata diya ki upper above xy kyun ho rahe. ठीक है और सेकंड एंगल यूज क्यों नहीं करते सेकंड एंगल यूज हम इसीलिए नहीं करते कि अगर ए 20 है जब ए अगर 30 है तो बी भी अगर 30 बिहाइंड होता तो लाइन की प्रोजेक्शन यहां फॉल करती ठीक है इफ द बोथ डिस्टेंस आर सेम 20 20 और मेबी 30 30 तो लाइन की प्रोजेक्शन यहां फॉल करती एंड आफ्टर टेकिंग द प्रोजेक्शन वैल्यू इंडिकेट द एचपी इनटू क्लॉकवाइज डायरेक्शन देन व्हाट बोथ लाइंस आर ऑन साइड ऑन दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर ही कंसाइड हो जाती है सो ड्यू टू दैट कंसाइडिंग दैट ओवरलैपिंग वी कांट यूज सेकंड एंगल प्रोजेक्शन इन द इंजीनियरिंग ड्राइंग क्लियर क्लियर यहां तो दोनों डिस्टेंस अलग अलग आ रहे हैं इसलिए ऊपर नीचे दिखी अगर ये दोनों डिस्टेंस ए के एचपी और वीपी से सेम होते मे बी दैट आर 20 20 फ्रॉम एचपी 20 फ्रॉम वीपी देन बोथ लाइंस आर ओवरलैपिंग कंसाइडेड सो ड्यू टू दैट कंसाइडिंग ड्यू टू दैट ओवरलैपिंग वी कांट यूज द सेकंड एंगल प्रोजेक्शन तो उस केस में फॉर एग्जांपल आपको बता दूं उस केस में क्या होता है कि अगर आपकी सपोज ये कार थी सपोज ये ऑब्जेक्ट था कार थी तो उसका फ्रंट व्यू यहां आ रहा था और टॉप व्यू एचपी पे आता जब टॉप को रोटेट करते तो जहां कार की छत नहीं वहां कार के पहिए आ रहे ठीक है सो छत के ऊपर पहिए को साइड करते जाके ओवरलैपिंग सो ड्यू टू दैट ओवरलैपिंग प्रैक्टिकल एग्जांपल एक सिंपल सी दिया आपको सो ड्यू टू दैट ओवरलैपिंग वी कांट यूज सेकंड एंगल प्रोजेक्शन इन द इंजीनियरिंग ड्राइंग क्लियर नाउ सेम लेंथ सेम डिस्टेंस एंड नाउ वी आर गोइंग इन द थर्ड क्वाड्रेंट व्हाट इज इन थर्ड क्वाड्रेंट सो थर्ड क्वाड्रेंट के लिए भी वो स्टेटमेंट यही बोलेगा वी हैव अ लाइन ए बी इज 50 mm long and the distance of the point A is 20 and 30 but now he fixed the distance as per the quadrant model. He fixed the distance as per the third angle projection of your quadrant model. Now in that statement he can say तो इसलिए फिर distance कैसे बनेंगे third quadrant में distance कैसे बन जाएंगे He can say the point A is 20 mm below HP. See it मैं आपको practically समझाने की कोशिश करता हूँ साथ साथ. Now this is your in that case This is your first quadrant, this is your second and now this is your third quadrant. अब अगर आपका ये third quadrant है, suppose this is your third quadrant. And now I say the point A or maybe the line is 20 mm below HP. Point A 20 है तो B भी 20 होगा क्योंकि parallel की condition अभी same है. The line is 20 mm below HP and 30 mm behind VP. यहाँ पे यह line की position. Now exact position of the line is here. Again see 20 mm below HP, 30 mm behind VP. ठीक है 2D में आपको समझने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है मैं इसको भी आपके सामने करता हूँ ताकि आप इसको इजीली फॉलो करता हूँ तो फॉर दैट अगेन सी इट लाइन इज लाइक दैट नो दिस इज योर फर्स्ट सेकंड थर्ड ना ये थर्ड था आपकी तरफ से नो यू आर द ऑब्जर्वर तो मैंने अब थर्ड आपकी तरफ घुमा दिया सो नो दिस इज थर्ड क्वाड्रेंट आई विल ट्राई कि आपको प्रॉपर मॉडल के साथ अच्छी तरह समझ आए मैं इस चीज की बार बार ट्राई कर रहा हूँ एंड आई होप कि आप भी अच्छी ना समझने की कोशिश करोगे मेरे साथ साथ इस चीज़ को क्योंकि अब यहाँ मेरे को क्वाड्रेंट लाइक रहा है थोड़ी प्रॉब्लम होगी ओके सो नो योर ऑब्जेक्ट इज हियर नाउ ठीक है अब आपका ऑब्जेक्ट सपोज यहाँ पे है नो व्हाट इज द कंडीशन ऑफ योर ऑब्जेक्ट अब आपके ऑब्जेक्ट की कंडीशन क्या है नो यू कैन से द पॉइंट लाइन इज बिलो एचपी एचपी के नीचे है ठीक है क्लियर बिलू एच पी एक्चुअली थर्ड क्वाड्रेंट इधर होगा ये फोर्थ की कंडीशन होगी क्योंकि बिहाइंड वीपी होगा तो वो आपकी तरफ ऐसे लाइक दिस ठीक है ऐसे था ना ठीक है तो ये क्लॉकवाइज ही रोटेट होगा ना तो ये ऐसे ओके सो नाउ दिस इज द कंडीशन सी अब आपको अच्छी तरह समझ आएगा नाउ ही सेड द लाइन इज 20 एम एम द पॉइंट ए को लेके चलते हैं The point A is 20 mm below HP. Okay, A 20 mm below HP चला गया. And the line is parallel to HP. तो B को भी 20 mm नीचे जाना पड़ेगा. तभी line parallel to HP होगी. ठीक है? And he said the point A is 30 mm in front of VP. तो A 30 mm इधर हो गया.
क्लियर। तो लाइन पैरेलल टू बीपी, तो बी को भी 30 इधर जाना पड़ेगा। नाउ दिस इज द एग्जैक्ट पोजीशन ऑफ योर लाइन। अब आपकी लाइन की एग्जैक्ट पोजीशन ये है, द पॉइंट ए इज 20 mm बिलो एचपी, पॉइंट ए 20 mm बिलो एचपी, ऐसे हैंग कर रहा है लाइक दिस, पॉइंट ए इज 20 mm बिलो एचपी एंड द लाइन इज पैरेलल टू एचपी, ड्यू टू दैट द पॉइंट बी इज आल्सो 20 mm बिलो एचपी। क्लियर। अब दोनों पॉइंट 20-20 बिलो हैं तो डेफिनेटली लाइन क्या होगी, एचपी के साथ पैरेलल हो जाएगी। अगर एचपी के साथ लाइन पैरेलल होगी तो डेफिनेटली आपको फ्रंट में, इस केस में भी फ्रंट में क्या दिखेगा, इस केस में भी फ्रंट में आपको लाइन ट्रू लेंथ में ही नजर आएगी, बिकॉज ही सेड द लाइन इज पैरेलल टू बोथ, पैरेलल टू एचपी एज वेल एज पैरेलल टू बीपी। तो इस केस में भी लाइन आपको अब ट्रू लेंथ में ही नजर आएगी। क्लियर। तो लाइन आपको ट्रू लेंथ में नजर आई इन दैट केस आल्सो, तो ट्रू लेंथ में नजर आई, तो नो व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन फर्स्ट प्रोजेक्टर टू द सेकंड प्रोजेक्टर, देन दैट इज डेफिनेटली 50 mm बिकॉज़ द ट्रू लेंथ ऑफ द लाइन इज 50 mm लॉन्ग। एंड ही सेड द पॉइंट ए इज, बट ए इज 20 mm बिलो एचपी, तो डेफिनेटली ए 20 mm बिलो एचपी है, तो ए 20 mm बिलो एचपी आपको नजर आ गया, ए 20 mm बिलो नजर आ गया और बी भी 20 mm बिलो ही नजर आया, बी भी आपको 20 mm बिलो ही नजर आया। वाई, मैं लाइन को डार्क कर रहा हूँ, ब्लू कलर को मैं डार्क मार रहा हूँ, इसलिए मैं उसको रेस करता हूँ। तो ए अगर 20 mm बिलो है आपके पास, तो डेफिनेटली बी भी 20 बिलो नजर आया, दैट इज फ्रॉम विच व्यू, फ्रंट व्यू। एंड दिस इज अगेन कंडीशन ऑफ द थर्ड क्वाड्रेंट, द फ्रंट व्यू इज बिलो एक्स वाई लाइन एंड द टॉप व्यू इज अबव एक्स वाई लाइन, तो डेफिनेटली अकॉर्डिंग टू दैट कंडीशन ए आपके पास जो है वो बिलो एक्स वाई नजर आ गया according to your quadrant concept. So here we have the point A dash and the point B dash. Here we have the point A dash as well as the point B dash. So this is your line and that is what? That is 20 mm below HP. So 20 mm HP ke niche aapko nazar aayegi. And that is parallel to VP, due to that again that is what? That is the true length. And that is on which plane now? That is on HP. That is on HP. HP where? That is on which plane now? Actually HP नहीं, ये कहाँ पे नजर आ रही है, sorry, VP. That is on VP, vertical plane. And that is which view? VP पे नजर आ रही ना? And that is seen from which view? That is seen from front view. True length on VP and that is front view. So you can write like everything ताकि आप उसको easily explain कर पाओ भूलो ना, ठीक है? Specially teachers. So this is the true length and that is on vertical plane and that is the true length, okay, and that is the front view. So A dash, B dash aapko nazar aaya. We are talking about its top view and he said now, the point A 20 mm below to tha, but he said the point A that is 30 mm behind VP, 30 mm VP ke piche chala gaya idhar. Agar point A 30 mm behind VP aa gaya idhar suppose, ठीक है, अगेन सी इट, ही सेड द पॉइंट ए इज 30 mm बिहाइंड वीपी, तो 30 पॉइंट ए की तरफ नजर रखना सिर्फ, तो पॉइंट ए 30 mm वीपी के पीछे आ गया ऐसे लाइक दिस, 30 mm बिहाइंड वीपी। अगर ए 30 mm बिहाइंड वीपी है तो बी को भी कितना आगे जाना पड़ेगा, बी को भी 30 mm पीछे जाना पड़ेगा। व्हाई? बिकॉज द लाइन आल्सो पैरेलल टू वीपी, तो वीपी के साथ पैरेलल करने की कंडीशन क्या है, द बोथ डिस्टेंस ऑफ द लाइन ऑफ द पॉइंट शुड बी सेम डिस्टेंस when the line is parallel to that plane. तो अगर A 30 है तो B को भी 30 पीछे आना पड़ा इधर, then definitely the line is what? In that case the line is parallel to VP. Due to that you can see the front view of the line. But that distance is how much? That is 30 mm behind VP. A और B दोनों का distance VP से कितना हो गया 30. और इस 30 distance की top से देखा, this plane HP is also transparent plane we assume. So when we see from top, its projection fall on where? Its projection fall on the HP. And after taking the projection of its on HP, what we do? We rotate the HP into clockwise direction. So clockwise upar aa gaya. So ab aapko iska top view 30 mm above XY upar nazar aana shuru ho jayega. Clear? So in that case, its top view definitely 30 mm what? 30 mm above XY, because that is 30 mm behind VP. तो बिहाइंड वीपी होने के कारण उसका प्रोजेक्शन कहाँ देखा, एचपी का, और एचपी को जब रोटेट किया तो टॉप व्यू ऊपर आ गया।
Clear? So in that case, its top view is 30 mm above xy. Its top view lie here, and that is 30 mm above xy directly. So this is its top view, and that is A and B, and that is in again which length? That is again in true length because the line is again parallel to both planes. So that is true length, and in which view? That is top view. And now that is that top view following where HP. और HP को rotate करके कहाँ लगे थे? ऊपर. So actually ये plane कौन सा है? This is the HP जो rotate करके ऊपर चला गया. Clear? So according to that, it's what? It is its top view and this is its front view. So this is the condition of the third angle projection. This is the condition of the third angle projection. तो third angle projection में क्या आता है? हमेशा front view नीचे और top view ऊपर. अब आपको अगर कोई ऐसी ड्राइंग दी जाती है इंडस्ट्री में जिसका फ्रंट व्यू नीचे और टॉप व्यू ऊपर है, डेफिनेटली वो ड्राइंग किस एंगल प्रोजेक्शन में होगी? इट लाई इन द थर्ड एंगल प्रोजेक्शन. इट मींस इन दैट केस द ऑब्जर्वर ऑब्जर्व योर ऑब्जेक्ट लाई इन द थर्ड क्वाड्रेंट. क्लियर? एंड दिस वन इज दैट इज इन सेकेंड एंगल प्रोजेक्शन. ये पहली जो ड्रॉ हुई थी ये सेकेंड एंगल प्रोजेक्शन में, ये थर्ड में. So you can see again what is the difference between first and third. In the first, front view is above and the top view is below, and in the third, the top front view is below and the top view is above. And other condition, first idhar tha. So in the first quadrant you can say the object is here if, and this is your vertical plane. It means you can also say that is PP, picture plane. That is picture plane. So in that case, object is here, observer is here. In the first quadrant is what? Your object always in the center between the observer and picture plane. Object आपका यहाँ पे है, तो यहाँ पे है, तो ये observer है, ये picture plane है, दोनों के क्या है? Center में. So this is the second difference. In the first quadrant you can write the object always in the center between the picture plane and observer. But in the third your object is here now and the observer is here. So this is PP, picture plane, I suppose. तो ये आपका object है. So in the third quadrant क्या हुआ? The picture plane is in the center between the observer and object. तो first quadrant में क्या था? Center में object. लेकिन third quadrant में center में क्या है? Picture plane है. ठीक है? Again देखो, first quadrant में क्या था? Object जो था वो observer और picture plane के center में रहेगा. और third quadrant में जो है वो picture plane, object और observer के center में रहेगा. So in the third quadrant the picture plane always in the center between the observer and object. ठीक है? And in the first quadrant, the picture plane in the the object in the center between the observer and picture plane. Clear? So this is the major difference between second major difference between first and third quadrant. And the third major difference between in the first quadrant the object lies in first quadrant and in the third quadrant object lies in third quadrant. और fourth difference बनता है इसका एक first और third angle का symbol बनता है as a frustum of cone का, वो आगे solid में चल के आपको समझा दूंगे. जब solid करेंगे projection of solid करेंगे. Okay. So your line lie in third quadrant. Now last quadrant fourth. अब भी concept वही है, case अब भी वही है, case अब भी वही कह रहा है. Now but the point lie in the fourth quadrant. Point fourth में lie कर रहा है. लेकिन case आपको क्या बनाएगा? Case इसके fourth के according statement ये बन जाएगी. We have a line AB 50 mm long. We have a line AB is but 50 mm long. Clear? And parallel to both planes. Clear? But the point A is what? The point A is 20 mm below HP and 30 mm in front of VP. तो जब भी वो below HP and in front of VP की condition लेगा, it means that is 20 mm below HP and 30 mm in front of VP. तो जब वो below HP और in front of VP की बात करेगा, then definitely your object lies in the fourth quadrant. Clear? And now as per your 2D model, this is the fourth quadrant. But now you are the observer. तो अब मैं fourth quadrant आपके सामने करने जा रहा हूँ. It means it like this. अब fourth quadrant ऐसे लगेगा. अब थोड़ा सा समझ आपको ये model बीच में आएगा. थोड़ा सा समझने की कोशिश करना इसको. So now you are the observer. This is first. This is second. This is third. And now this is fourth. तो now your line lie here in the fourth quadrant here. And he said distance अब आपको अच्छी तरह पता चली गए होंगे फटाफट. तो डिस्टेंस ऑलरेडी मैंने फिक्स कर ही दिया. वो ही सेट द पॉइंट ए इज 20 mm बिलो एचपी ऐसे हैंग कर रहा है. डेफिनेटली पॉइंट बी इज आल्सो 20 mm बिलो एचपी. क्लियर? बिकॉज़ द लाइन इज पैरेलल टू एचपी. तो ए और बी दोनों 20 पर 20 एचपी के नीचे दिखे.
और जहाँ एच पी मीट कर रही है वी पी के साथ, वहाँ कौन सी लाइन प्रोड्यूस हो रही है, एक्स वाई रेफरेंस लाइन. सो ड्यू टू दैट द लाइन इन दैट केस द फ्रंट व्यू ऑफ द लाइन इज ऑलवेज बिलो द एक्स वाई लाइन, बिलो द एक्स वाई लाइन. एच पी के नीचे दिख रही है तो जहाँ एच पी पीछे खत्म हो रही है, पीछे कौन सी लाइन है आपके पास, एक्स वाई लाइन. तो एक्स वाई की लाइन नीचे हमेशा आपको फ्रंट व्यू नजर आएगा. सो इन दैट केस इज फ्रंट व्यू बिलो द एक्स वाई लाइन, बट दैट इज हाउ मच, दैट इज 20 mm बिलो, बिकॉज ही सेड द पॉइंट ए इज 20 mm बिलो एच पी, देन ड्यू टू दैट पॉइंट बी इज ऑल्सो 20 mm बिलो एच पी. सो इन दैट केस दिस इज अवर फर्स्ट प्रोजेक्टर स्कोर्स एंड दिस इज अवर सेकेंड प्रोजेक्टर. So point A is 20 mm below HP. Due to that, the point B is also 20 mm below HP. So A अगर 20 below दिखा हमें, तो B भी 20 below ही दिखा. So this is front view A dash and B dash, and in the both cases the line is in true length, and that view on which plane, on VP, and that is as ever, that is a front view. तो फ्रंट व्यू आपको यहाँ पे ऐसे नजर आ जाएगा, 20x20 व्यू आ गया फ्रंट व्यू लाइक दिस. ठीक है, तो आपको फ्रंट व्यू तो राजा यहाँ पे दिख गया, क्लियर. बट वी आर टॉकिंग अबाउट इट्स टॉप व्यू. ही सेड द पॉइंट ए इज 30 mm इन फ्रंट ऑफ वीपी. जो आपका पॉइंट ए है वो वीपी से कितना इधर आगे कितना है, दिस इज योर वर्टिकल प्लेन, और वर्टिकल प्लेन से पॉइंट ए कितना आगे है, दैट इज 30. दैट इज हाउ मच दिस डिस्टेंस इज हाउ मच 30. तो अगर ये 30 है तो डेफिनेटली बी भी कितना होगा, बी भी 30 ही होगा, बिकॉज द लाइन इज पैरेलल टू बी. तो दोनों डिस्टेंस 30-30 आ गए. ठीक है, और 30-30 दोनों डिस्टेंस लेने के बाद जब हमने इसकी प्रोजेक्शन देखी, तो इसकी प्रोजेक्शन कहाँ देखी, इसकी प्रोजेक्शन एच पी भी है. टॉप से देखा हमने इसको, तो टॉप से दोनों 30-30 डिस्टेंस दिखे, एंड वट इज द लाइन, दैट इज ए टू बी. तो इसका प्रोजेक्शन कहाँ पे आ गया, इट्स प्रोजेक्शन लाइन ऑन, इट्स प्रोजेक्शन लाइन ऑन एच पी. इसका प्रोजेक्शन एच पी पे आ गया, एंड आफ्टर टेकिंग द प्रोजेक्शन ऑन एच पी, व्हाट वी डू, आफ्टर टेकिंग द प्रोजेक्शन ऑन एच पी, वी रोटेट द एच पी इनटू क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो ये आपका एच पी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नीचे चला जाएगा लाइक दिस, क्लियर. तो जहाँ आपके पास वो 20 डिस्टेंस आया था, उसी के नीचे वो 30 डिस्टेंस आ जाएगा, क्लियर. लेकिन अब भी अगर यहाँ पे दोनों 20-20 होते तो क्या होता, ड्यू टू दैट द लाइन इज अगेन, यू कैन सी प्रैक्टिकली द लाइन इज व्हाट, द लाइन इज ओवर दैट, पीछे वाली जो लाइन है उसी के ऊपर ओवर दैट हो रही है. अगर ये दोनों डिस्टेंस 20-20 तो दोनों सेम 30-30 होते तो. सो ड्यू टू दैट ओवरलैपिंग वी कांट यूज फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन इन द इंजीनियरिंग ड्राइंग, क्लियर. लेकिन बट यहाँ पे दोनों डिस्टेंस अलग अलग है तो ड्रॉ तो करना ही पड़ेगा हमें. तो अब अगर हम इसको ड्रॉ करेंगे, इट मीन्स दैट 30 इज बिलो द एक्स वाई लाइन, इट मीन्स दैट 30 इज हियर. सॉरी, मैं डार्क कलर के लिए ब्लू मार्क यूज कर रहा था. सो दैट 30 इज हियर बिलो दैट 30 इज हियर एंड दैट इज बिलो दैट 30 इज हियर एंड दैट इज बिलो द एक्स वाई लाइन. यू कैन ड्रॉ लाइक दिस, सो दैट इज 30. And that is what? This is the true length. This is the true length A and B, and that is with you. This one is the true length, and that is with you. That is the top view. And that is on which plane? ये किस plane पे आ रहा था आपका? HP पे. HP rotate करके नीचे VP के पास चला गया. But ये view किसका था? HP का. Clear? So you can draw like this. इन द फोर्थ क्वाड्रेंट. तो अब ये वाला जो क्वाड्रेंट आ गया, दिस वन इज इन फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन. अब अगर आपका ऑब्जेक्ट ऐसे पड़ा है, ठीक है, फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन ड्रॉ. तो अब अगर आपका ऑब्जेक्ट फोर्थ क्वाड्रेंट में पड़ा है, यू आर टेकिंग द प्रोजेक्शन ऑफ योर ऑब्जेक्ट, देन दैट प्रोजेक्शन यू कैन सेट फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन ड्रॉ. क्लियर, फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन ड्रॉ. क्लियर, प्रोजेक्शन ही दी ना अपने ऑब्जेक्ट की और बनाया था ड्रॉइंग, सो फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन ड्रॉ. And now if we say your object lie on both, अब अगर वो कह रहा है कि आपका ऑब्जेक्ट दोनों प्लेन पे ही लाई कर रहा है, जैसे कल हमारा पॉइंट लाई किया था. सो इफ यू सेट योर ऑब्जेक्ट इज लाई ऑन बोथ, आपका ऑब्जेक्ट दोनों प्लेन पे ही लाई कर रहा है, देन डेफिनेटली योर ऑब्जेक्ट लाई हियर, योर ऑब्जेक्ट लाई ऑन एक्स वाई लाइन, योर ऑब्जेक्ट लाई ऑन एक्स वाई लाइन. तो अब आपका ऑब्जेक्ट एक्स वाई पे ही लाई करेगा, क्लियर, बिकॉज ही सेट लाई ऑन बोथ. ऑन बोथ मीन्स फर्स्ट क्वाड्रेंट.
तो अगर आपका ऑब्जेक्ट एक्स वाई पे लाई कर रहा है बट फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो उस केस में क्या होगा, ए डैश बी डैश ऊपर आएगा, ए भी नीचे आएगा एज पर द कंसर्न, बिकॉज अबव इज बिलो एंड टॉप इज अबव, इज अबव एक्स फ्रंट व्यू इज अबव एक्स वाई लाइन एंड टॉप इज बिलो एज पर द फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन। अगर यही थर्ड एंगल प्रोजेक्शन होती तो फिर क्या होता, ए डैश बी डैश नीचे हो जाता और ए भी ऊपर हो जाता। और अगर यही सेकंड एंगल प्रोजेक्शन होती तो क्या होता, ए डैश एंड ए और बी डैश एंड बी दोनों ही ऊपर चले जाते। और यही अगर फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन होती तो ए डैश एंड ए नीचे और ए डैश बी डैश एंड बी नीचे आ जाते, दोनों ही नीचे आ जाते। सो दिस इज एज पर द प्रोजेक्शन वेयर द क्वाड्रेंट लाई एंड इन विच क्वाड्रेंट। सो अप टू हियर, अप टू हियर मैंने आपको ए की प्रॉब्लम को डिस्कस किया, ए के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया अभी इस लेक्चर में, और मेरे ख्याल से एक घंटे के ऊपर लेक्चर हो रहा होगा। तो मैंने ए के ऑब्जेक्ट को डिस्कस किया, ए की प्रॉब्लम को डिस्कस किया इस लेक्चर में, लेकिन आपको चारों क्वाड्रेंट में उसको रोटेट करके उसकी ड्राइंग कैसे बनेगी उसकी डेप्थ में जाके आपको नॉलेज दे दी, ताकि आपका कॉन्सेप्ट सेम ही है, लाइन पैरेलल टू बोथ ही है, बट चारों क्वाड्रेंट में से अगर किसी भी क्वाड्रेंट में वो लाई कर रही है जहाँ वो एक्स वाई पे लाई कर रही है तो आप उसको कैसे ड्रॉ करोगे एज पर द प्रोजेक्शन ऑफ ए लाइन। सो यू कैन इजीली ड्रॉ इट, ठीक है। और एक चीज याद रखना, जितना भी मैंने ग्रीन और रेड कलर यूज किया है दैट शुड बी लाइट, और जितना भी मैंने ब्लू कलर यूज किया इट शुड बी ओनली डार्क। इट मीन्स व्हाट इज द ड्राइंग, ड्राइंग में आपका जो ड्राइंग में कोई ज्यादा रट्टा लगाने की जरूरत नहीं होती कि कौन सी लाइट डार्क रहेगी कौन सी लाइट रहेगी, ये 2H 3H, नो, सिंपल योर ऑब्जेक्ट एंड विजिबल साइड्स ऑफ द ऑब्जेक्ट इट शुड बी डार्क एक्सेप्ट दैट ऑल लाइन शुड बी लाइट। अब उसमें भी थोड़ी वेरिएशन करनी है तो आप वेरिएशन कर सकते हो, जैसे हम सबसे ज्यादा डार्क ग्रे की कौन सी पेंसिल यूज करते हैं ड्राइंग में, एच ग्रेड की, ठीक है, एच ग्रेड की, उसको बंद कर दो, डार्क ग्रेड की कौन सी पेंसिल यूज करते हैं हम ज्यादातर लाइन में, एच ग्रेड की। सो एच ग्रेड की पेंसिल हमेशा क्या रहेगी हमारे पास, एच ग्रेड की पेंसिल हमेशा हमारे पास डार्क रहेगी सबसे ज्यादा, 2H की उससे लाइट और 3H की उससे लाइट। जैसे जैसे पेंसिल का नंबर बढ़ेगा एच में वैसे वैसे पेंसिल लाइट होती जाएगी और हार्ड होती जाएगी एज पर द रूल ऑफ द पेंसिल लेड, ठीक है। तो सेम वैसे हम नॉर्मली 2H 3H और एच यूज करते हैं तो सबसे ज्यादा उस ग्रेड में कौन सी डार्क रही, एच। तो एच जो है जितनी ब्लू लाइन है इट मीन्स योर ओरिजिनल ऑब्जेक्ट, जो आपका मेन ऑब्जेक्ट है वो फ्रंट में कैसा दिख रहा है वो टॉप में कैसा दिख रहा है, इट शुड बी डार्क ओनली। तो इसीलिए जितनी ब्लू लाइन है उनको मैं डार्क मान रहा हूँ, एच ग्रेड मान रहा हूँ, वो मैंने चारों पांचों केसेस में डार्क रखा है, ठीक है। और दूसरे नंबर पे रही 2H, उससे कम एक्सेसरी वाली लाइन कौन सी है, कम कम नीड की लाइन कौन सी है, वो आपकी एक्स वाई लाइन है या आपकी प्रोजेक्टर लाइन है उसके ऊपर दिखना चाहिए, तो वो थोड़ी लाइट रही, ठीक है। और डिमेंशन लाइन विद द 3H और दैट शुड बी विद द रेड पेन। तो इसलिए मैंने अलग अलग मार्कर यूज किए हैं, ठीक है, ताकि आप तीनों पेंसिल की वेरिएशन समझ सको, ठीक है। जहाँ आप इसमें कह सकते हो कि ब्लू कलर की पेंसिल जो एच की है, रेड की 2H है और ग्रीन की 3H है, सो ठीक है। तो एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ योर ड्राइंग आप किस चीज़ को डार्क रखना चाह रहे हो, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा डार्क रहेगी, उससे कम आप किसको हाईलाइट करना चाह रहे हो वो 2H से हो जाएगी, और उससे भी कम किसको हाईलाइट करना चाह रहे हो वो 3H हो जाएगी, क्योंकि इसमें एक्स वाई के ऊपर तो ऑब्जेक्ट बनेगा बनेगा डेफिनेटली, ये क्वाड्रेंट है तो फ्रंट टॉप ऊपर जाएगी जाएगी, तो इसलिए इसकी एक्स वाई की ज़्यादा अहमियत नहीं है, क्लियर है कि एक्स वाई के अकॉर्डिंग बनेगा, इसको हमने 3H रख लिया। प्लस प्रोजेक्टर्स जिनके ऊपर पॉइंट लेने हैं उसको भी 3H रख लिया, क्योंकि अगर प्रोजेक्टर को भी हम ब्लू कर देंगे तो आपको क्लियर पोजिशन नहीं देखेगी कि लाइन कौन सी है और प्रोजेक्टर कौन सी है, मीन्स आपका ऑब्जेक्ट कौन सा है और एक्सेसरी लाइन्स कौन सी है, तो इसलिए हमने उसको 3 जो एच है उसको ब्लू रखा, डार्क रखा सबसे ज़्यादा, उससे हमने जो ग्रीन है उसको हमने कम डार्क रखा एज पर द ऑब्जेक्ट लाइन, ठीक है। सो विद दैट कॉन्सेप्ट यू कैन आल्सो कवर वेयर एंड विच ग्रेड यू कैन इजीली यूज एंड विच लाइन शुड बी डार्क एंड विच लाइन शुड बी लाइट, ठीक है। सो थैंक यू वेरी मच। कल हम नेक्स्ट चलेंगे सेकंड कॉन्सेप्ट पे चलेंगे इसी का, प्रोजेक्शन ऑफ लाइन का सेकंड कॉन्सेप्ट के साथ हम कल ड्रॉ करेंगे। और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो, आपने कुछ भी पूछना हो तो आई राइट माय नंबर हियर 9417199660।
Again, I repeat, I write my mobile number is here, that is 94171-99660. You can call me on that number, you can message me on that number, and that is also my WhatsApp number. You can also message on the WhatsApp. Clear? और प्लीज लेक्चर को पूरा एंड तक जरूर देखा कीजिए, ठीक है, तभी आपको लेक्चर डेप्थ में जाके प्रॉपर कंसेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। और सेकंडली आप सबसे रिक्वेस्ट है फैकल्टी से भी और स्टूडेंट से भी, अपने ग्रुप्स में इस लेक्चर को प्लीज़ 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 शेयर जरूर किया कीजिए। अगर आपको मेरा ये लेक्चर अच्छा लगता है तो आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट भी उस पर जरूर दीजिए, ठीक है, क्योंकि आप जितना